हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। मैं हूँ प्रियंका और आज हम लोग बनाएंगे जिंजर फ्लेवर मसाला ग्रीन टी। इसके लिए हमें चाहिए अदरक, लौंग, इलायची, दालचीनी और हाफ टी स्पून ग्रीन टी। अभी हम इलेक्ट्रिक केटल में 2 कप पानी डाल देंगे और इसको थोड़ी देर बॉयल के लिए छोड़ देंगे। अभी इसमें डालेंगे हमारा अदरक, इलायची, दालचीनी और लौंग। इसको थोड़ी देर बॉईल करेंगे ताकि पानी में इसका फ्लेवर आ जाए। मसाला ग्रीन टी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ग्रीन टी वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है और मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट करता है। अभी हम डाल देंगे हाफ टी स्पून ग्रीन टी। अभी इसको ढक के थोड़ी देर बॉईल करेंगे। चाय में जो हम मसाला डाल रहे हैं इसकी वजह से हमें कफ एंड कोल्ड में बहुत ही राहत मिलता है। अभी केटल ऑफ करके हम ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे ताकि चाय में पूरा फ्लेवर अच्छे से आ जाए। हमारा चाय रेडी हो गया है। अभी इसको हम सर्व करेंगे डाइजेस्टिव बिस्किट के साथ। सर्दियों में ये मसाला टी पीने में बहुत अच्छा भी लगता है और हेल्दी भी है। आप भी ट्राई कीजिए और हमें फीडबैक दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।